नमस्कार भाइयों, सोनू यादव की तरफ से। और जो भी भाई हमारे नए यूट्यूब चैनल से जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके पास वाली घंटी है उसे ज़रूर दबाएं कि जो भी हम नई वीडियो डालें वो आप तक पहुंचती रहे। और भाइयों, आज हमारे घर पे ये एक भैंस और एक जोटी सेल के लिए आई है और हम आपको दिखाएंगे, उसके बताएंगे, उसकी सब कुछ बताएंगे। और मेरा गांव भाड़ा है, ज़िला रेवाड़ी है और तहसील कौशली है। और भाइयों, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। ये आज हमारे घर पे आए हैं सेल के लिए और हम आपको दिखाएंगे। ये देखो, ये चौथे ब्यात में है, जो रात की ब्याई हुई है। और इसने तीसरे ब्यात में इसने 24 लीटर दूध निकाल रखा है और प्योर मुर्रा में है कि जो भी। और ये देखो, पूंछ की कुछ ही बाल सफ़ेद हैं और मुट्ठी का थन है। ये देखो, दिखाएंगे हम आपको। ये देखो, और जो आर्डर की क्वालिटी है वो बहुत बड़ी है। जो ये देखो, ऑर्डर बहुत चौड़ा ऑर्डर इसका। ये देखो, ये कट्ठे थन इसलिए दिख रहे हैं क्यों, अभी वो पावसी हुई है, उसके जोश से कट्ठे थन हो जाते हैं, नहीं तो अलग अलग थन है। ये इसके सींग है, ये देखो गोल सींग है और इसके नीचे ये कटड़ा है। ये देखो, ये आज रात की ब्याई हुई है और इसने तीसरे ब्यात में 24 लीटर दूध निकाल रखा है। और जो थनों में जो गैप हो अभी पता नहीं, खाली होने के बाद पटे चलेगा। और ये जो ऑर्डर की क्वालिटी वो बहुत बड़ी है। खोली या खोल दे। और एक ये है, ये देखो, इसकी भी ऑर्डर की क्वालिटी बहुत बड़ी है, मुट्ठी का थन है। और ये भी मुर्रा की कैटेगरी में है क्योंकि पूंछ में कुछ ही बाल सफ़ेद हैं। ये देखो, रिंग सिंग है इसका, ये देखो। और इसको हम चला के दिखाएंगे अब। और ये खीस से आधे से ज़्यादा खाली कर दी है क्योंकि लोग हैं वो 4-4 दिन खाली नहीं करते, कह देते हैं कैसे दूध निकालेगा, ऐसे निकाले बेचने के लिए। और हम इसको चौथी खड़ खाली कर देंगे। आज दूसरा टाइम है, कल शाम तक इसको खाली कर देंगे। ये देखो, इसकी हाइट लेंथ बहुत अच्छी है और रिंग सिंग है गोल। और भाई, अगर किसी को लेने की इच्छा हो तो वो हमसे कांटेक्ट करें। हमारे यहाँ पे आए, उसकी 2 टेम या 3 टेम चुवाई करके ज़रूर ले जाएं। कनखरे लोग हैं जो सीधे मंगा लेते हैं, उसमें जाने के बाद देखो इतनी दूर जाता है, पशु को ले जाता है तो उसमें धोखा बहुत होता है। पशु को चुवाई करके ही ले, क्योंकि कह देते हैं इसमें ये है उसमें वो है, जब तले बैठता है तो आधी फैल होती हैं। हाँ, एने खोल ले। और ये दूसरे ब्यात में है, इसने खारकी ने 17 लीटर दूध निकाल रखा है और आज ये 15 दिन की ब्याई हुई है और इसमें आज 18 लीटर मिल्क दूध तैयार है। ये देखो, बहुत अच्छी इसका रिंग सिंग है। ये देखो, जो थनों में है ये मुठिया थन है।
भाइयों, मैं अपना नंबर बताऊंगा। अगर किसी को लेने या कोई यहाँ पे आए तो हमसे ज़रूर मिले। हमारा नंबर है 90 5096 और मैं एक बार फिर बताता हूँ, 90 5096। मेरा गांव भाड़ा है, ज़िला रेवाड़ी, डिस्ट्रिक्ट कोसली, तहसील कौशल। हाँ सॉरी, तहसील गांव भाड़ा, ज़िला रेवाड़ी, तहसील कोसली है। ये देखो बहुत अच्छे बफेलो हैं, ये देखो। और इसके नीचे कटड़ा है, जैसी माँ है वैसी कटड़ा है इसका, ठाडा कटड़ा है इसका, ये देखो। और भाई लास्ट में कहना चाहता हूँ कि जो भी हमारे वीडियो को देख रहे हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर करें और उसके पास घंटे का निशान आए वो ज़रूर दबाएं। और सभी को मैं धन्यवाद करता हूँ।